सो हे गाइस, आपका स्वागत है हमारे को न्यू वीडियो में। ऊपर तक हाँ सफ़र सो गाइस शुरू करते हैं। बैठ जाता हूँ अपनी गेमिंग चेयर पे। नहीं वैसे चलो गाइस, टॉप घूमेंगे। ले लेता हूँ बहुत पैसा उनका पास। So guys, चलो हग दिया गाइस, हग दिया। रिवॉर्ड देखते हैं। हॉटस्टार्स परंतु तू नाच मिली जानो कि मगन तू तोल देता ले तिंतु परंतु। वैसे पता है मैंने वहाँ से लिया है पैसों से, मजाक कर रहा हूँ, फ्री में लिया, ले लिया। कुछ मिला क्या? अब आएगा मेन कोई ना देखते हैं इसको कितना लगता है। ये तो फ्री में मिल गया।
भाई प्रो है। मुझे भी तो यही बोलता था। हम तो फेयर गेम में लग रहे हैं, हम खेलना ही देते हैं। कभी जिंदगी में नहीं। चल रहा है, फिर भी गलत कर रहा है। बस फास्ट हो रहा है। फिर खरीद लूँगा अभी। ऐसे 500 कर ही रहूँगा पैसे। कर सकता हूँ, ये तो ले के रहूँगा बेड़ी। हमने हक चुका भाई, मेरे डिस्कोड काम ही निकल रहा है। कितनी बार अपना पिन कोड डाल के देख लिया, क्या बोलते हैं, पासपोर्ट काम नहीं कर रहा। कितने मिनट हो गए? 15 मिनट। 15 मिनट की वीडियो बनेंगे अपनी। हाँ, 5 के ना बहुत अच्छा जाऊँगा मैं। तो क्या होता है भाई, 5 कॉइन है तो कॉइन के साथ ही खेलेंगे। ओनली वन हैंड से खेल रहा है, खेलने जो एक याद से बोल रखा है। मैं तो मार जाऊंगा भगवान। अब अंदर क्यों घुसा?
बच गया। I'm so proud. You cannot beat me away. I'm so powerful. I'm unstoppable today. I'm unstoppable today. I'm unstoppable today. I'm unstoppable today. But I am stoppable today. Guys, I can't get rock around. अबे इसमें कौन सी ऐड आती है? भाई मेरे में जो आ रही है। गैस आज के लिए इतना ही, मिलता है अपन नेक्स्ट वाला में। तब तक कर ले बुई। क्या हो गया? हट बे। चल बाय। चल बाय। बाय गाइस बाय। अब क्या ऑन हो गया? चलो गाइस बाय।